आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़े की अदरक वाली कड़क चाय। अदरक, इलायची और दालचीनी से ये चाय बनेगी। इतनी कड़क बनेगी कि आप लोगों की सारे दिन की थकावट दूर हो जाएगी। जितनी भी आपके पेन सर में हो, गले में खराश, बलगम, सारी बीमारियों को ये आधा दूर करेगा इंशाल्लाह। तो आज की रेसिपी बहुत ही मज़े की और ख़ास होने वाली है। आज आपने ये लाजमी रेसिपी बनानी है, चाय, कड़क चाय। तो आइए चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज की रेसिपी भी बहुत ही मज़े की होने वाली है। आज मैं आपसे कड़क चाय बनाने की रेसिपी शेयर करूँगी। इतनी शानदार बनेगी कि आप लोगों की पूरे दिन की थकावट दूर हो जाएगी। जैसे रमज़ान है, इस दौरान भी आप लोग सहरी या इफ्तारी में ये चाय बनाकर ज़रूर पिए। इंशाल्लाह आपकी सारे दिन की थकावट और जितनी भी गले में खराश है, बलगम वगैरह जमी है, सारा आपका निज़ाम ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। ये चाय आप लोग ज़रूर बनाएं। आज की रेसिपी बहुत ही ख़ास होने वाली है। तो आइए चलते हैं, आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये अदरक वाली चाय बहुत ही मज़े की चाय बनती है। आप लोगों को जितनी भी गले में खराश है, खांसी है, बच्चों को, बड़ों को, ये लाजमी चाय बनाकर दें। मेरे पास है 1 इंच का टुकड़ा अदरक का, इसको छील लिया, वाश कर लिया अच्छे तरीके से। 2 मेरे पास है सब्ज़ इलायची, लौंग है, ये साबुत लौंग, थोड़ी सी मेरे पास दालचीनी का पीस है। दालचीनी के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। दालचीनी से आप लोग सांस की जितनी भी आपकी प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी दालचीनी से। जितना भी आपके दिल के जो पेशेंट है उनके लिए भी। अब थोड़ा सा मैं इसको दरदरा सा कर लूँगी अदरक को, ताकि इसका जो टेस्ट है वो बहुत मज़े का है चाय में। बस हल्का सा इसको आप लोग काट कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, इसको मैंने अच्छे तरीके से ये थोड़ा सा पीस लिया है। अब चाय वाली एक अदद हम पतीली ले लेंगे, तो इसके अंदर मैं डाल दूँगी ये। अगर आपने 1 कप बनाना चाय का तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसके अंदर मैं ये एक छोटे वाला जो गिलास है पानी का ये डाल दूँगी। छोटे कप के बराबर है ये। और इसके अंदर सबसे पहले हम डाल देंगे अदरक। इसके साथ ये लौंग डाल देंगे। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितने कप पे आपके चाय के। थोड़ा सा दालचीनी का पीस जाएगा। बहुत ज़्यादा इससे आपका गले का जो प्रॉब्लम है वो दूर होगा और गला भी साफ़ हो जाएगा, और आपका जो जितने सारे दिन की थकावट है वो भी ख़त्म हो जाएगी। दालचीनी आप लोग इसी तरीके से भी डाल सकते हैं। सब्ज़ इलायची डाल दी इसके अंदर। अब इसको हम हल्का सा मिक्स होने देंगे। फ्लेवर इसका है, ताकि हल्की आंच पे हमने इसको, बिल्कुल धीमी आंच पे इसको हमने पकाना है, ताकि जो इसका कहवा अच्छे तरीके से बन जाए। अदरक का जो फ्लेवर है, लौंग, दालचीनी और इलायची, इन सारी चीज़ों का फ्लेवर इसके अंदर अच्छे तरीके से पक जाए। जितने कप आप बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप लोग ये मटेरियल डाल सकते हैं। तो इसको अब तकरीबन 1 से 2 सेकंड के लिए हम पकाएंगे। अच्छे तरीके से बॉयल आने लगे हैं, तो अब इसके अंदर हम पत्ती ऐड कर देंगे। हमारी चाय कड़क, हमारी जितनी भी घरों में बहनें शिकायत करते हैं कि चाय क्यों नहीं कड़क बनती, आपको मैं आज वो राज बताऊंगी कैसे चाय आपकी बहुत ही मज़े की और कड़क बनेगी। इसके अंदर हम पत्ती ऐड करेंगे। पत्ती भी आप लोग जितने कप है आपके उस हिसाब से डाल लें इसके अंदर। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से पका लेंगे। तकरीबन ये मैं 1.5 टीस्पून डाली हूँ। ये छोटे वाला टीस्पून है। ये मैं सारी चीज़ें इसके अंदर ऐड करूँगी। इसके अंदर हम शुगर डालेंगे। ब्राउन शुगर भी डाल सकते हैं, और आप लोग चीनी भी डाल सकते हैं, वाइट शुगर भी। हल्का सा इसको हम मिक्स कर लेंगे। और इसी के दौरान जितने भी चैनल पर नए हैं, अभी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें। जितने मेरे बहन भाई नए आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ बेल का बटन है वो लाजमी प्रेस कर दिया करें, ताकि आपको बहुत ही मज़े की रेसिपियाँ मिले। अब इसके अंदर हम वाइट, मेरे पास चीनी भी है ये, और ब्राउन शुगर भी। आप लोगों को दोनों ऑप्शन है, जो उनसी मर्ज़ी आप लोग डाल सकते हैं। ब्राउन शुगर भी बहुत ही अच्छा टेस्ट देगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं इसके अंदर ब्राउन शुगर डालूँगी। तकरीबन ये 2 से 3 टीस्पून इसके अंदर जाएंगे। बस इसको हम थोड़ा सा पकने देंगे। जितना ये पकेगा, इसका फ्लेवर, इसकी खुशबू आएगी, उतनी ही हमारी कड़क और मज़े की चाय बनेगी। पीने से सर में दर्द बिल्कुल आपका दूर हो जाएगा। आप ज़रूर ये रेसिपी एक बार बनाएं, इंशाल्लाह आपको बहुत ही इससे फ़ायदा मिलेगा। तो अब ये हम इसको अच्छे तरीके से पका लिया मैंने। ये देखिए, 1-2 मिनट तक ये अच्छे तरीके से कहवा हमारा तैयार है। अब इसके अंदर हम दूध ऐड कर देंगे। बिल्कुल दरमियानी आंच पे हमने इसको बनाना है, बहुत फुल आंच पे नहीं बनाना, ताकि ये हमारा जो पानी है जल जाएगा। और फिर जो हमारी चीज़ें डाली हैं इसके अंदर, अदरक और सब्ज़ इलायची, सारी चीज़ें, उसका फ्लेवर ख़त्म हो जाएगा। तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे 1 कप भर के दूध का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूध आप लोग बॉयल किया हुआ भी ले सकते हैं, कच्चा भी दूध, ये बॉयल किया हुआ दूध है। अब इसको हम पकने देंगे, एक जोश आएगा चाय का। तो
फिर उस हिसाब से मैं आपको आगे आगे बताती हूँ सारे स्टेप के कैसे हमारी चाय कड़क बनेगी और बहुत ही शानदार चाय आज बनेगी। अब माशाल्लाह चाय में जोश आ रहा है, ये देखिए बहुत ही मज़े का इसका जो टेक्सचर है चाय का नज़र आ रहा है, जैसे हम ढाबा स्टाइल में बाहर जाके कहीं पीते हैं, बिल्कुल सेम उसी तरीके से हम घर में भी चाय बना सकते हैं। आप लोगों ने वीडियो को पूरा देखना है, उसकी बिल्कुल नहीं करना, ताकि आपकी भी जो चाय की रेसिपी है बहुत ही मज़े की बने। और ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक कर दे, वीडियो को शेयर किया करें अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में। तो अब हमारी बहुत मज़े की कड़क चाय रेडी हो रही है। आपने इसको अच्छे तरीके से जोश आने तक बिल्कुल दरमियानी आंच कर देनी है और इसको हमने इस तरीके से फेंटना है। आप लोग किसी भी ये चाय वाली जो पोनी होती है उस मदद से इस तरीके से फेंटे हैं। दुकानों पे हमने देखा है अक्सर चाय वाली वो इसी तरीके से इसको अच्छे तरीके से फेंटते हैं। इसके फेंटने का मकसद क्या है, वो इसलिए कि जो पत्ती का कलर है वो अच्छे तरीके से दूध के अंदर मिक्स हो जाता है। ये देखिए इसका कलर आ रहा है, बस इस तरीके से हमने इसको घुमाना है आहिस्ता आहिस्ता से। देखिए आपको ये सारे मैं ट्रिक्स बता रही हूँ तरीके, सेम इसी तरीके से आपने भी चाय घर में बनानी है। ज़रूर बनाएं ये रेसिपी, आज ही बनाकर इस तरीके से चाय पियेंगे तो आपकी आधी बीमारियां इंशाल्लाह दूर हो जाएंगी। आपकी जो थकावट है, घुटनों में दर्द है, जितनी भी आप लोगों के सर में दर्द हो, आप लोगों ने ये चाय लाजमी बनाकर पीनी है। आप फिर ज़रूर ये डेली चाय बनाकर पीने पर मजबूर हो जाएंगे। अब माशाल्लाह से हमारी चाय का कलर भी बहुत ही मज़े का आ रहा है। पत्ती आप लोग कम ज़्यादा डाल सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से, चीनी और पत्ती का जितना भी फ्लेवर है वो आप अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हैं। तो ये हमारी चाय रेडी हो रही है, इसलिए मैं आपको ये थोड़ी सी लंबी वीडियो हो जाए, लेकिन आपको पूरा मैं आपको मेथड बता रही हूँ ताकि आप भी अच्छे तरीके से चाय बनाना सीख जाएं। अदरक का फ्लेवर जो है इसके अंदर अदरक डाला, उसका ये फ़ायदा है कि अदरक से आपके गले की जितनी भी बलगम है वो आहिस्ता आहिस्ता से ख़त्म होनी शुरू हो जाएगी। आपने अदरक डाल के चाय लाजमी बनानी है, थोड़ा सा अदरक डाल लिया करें और दालचीनी का पीस। ये चाय आप लोग बच्चों को भी बनाकर दे सकते हैं। माशाल्लाह से हमारी जो चाय है वो रेडी हो रही है, बस 1 मिनट में और इसको पकाऊंगी। बस इस तरीके से इसको फेंटते जाना है। अब हमारी चाय जो है वो बिल्कुल रेडी है। अब मैं आपको कप में डाल के दिखाती हूँ सारा इसका फाइनल लुक।